So in the end, guys, you can see the waterfall. Hello guys, welcome to Ashutosh Lifestyle channel. So let me introduce myself. My name is Lee. I hope you guys remember me. वाह क्या एक्टिंग कर रहा है. So we are here on a short trip. Guys, say hello. Say hello guys. They're a little busy, sorry guys. Let me introduce to one of our ladies. छोटी So hey guys, हम लोग शुरू करते हैं ब्रांड न्यू वीडियो के साथ. इतना एनर्जी काफी है. कंटिन्यू कर. देखा इतना एनर्जी थी उसके बाद. So hello guys, welcome to Ashutosh Lifestyle channel. So I'm here making a short video. Have you guys loved the view of what is this? भूतनाथ पहाड़. हाँ, so called, so blah blah. So hey guys, स्वागत करता हूँ आप लोगों को एक ब्रांड न्यू ब्लॉग में. आई होप यू गाइस आर डूइंग रियली ग्रेट. तो कैसे हैं आप सब? So really sorry guys, क्योंकि it's been already 1 month वीडियोस नहीं पड़ा था चैनल में. He's busy. मैं गायब हो गया था. राइट. ये लौंडिया बताने का कोर्स कर रहा था. So today we are here with a brand new vlog. तो आज हम जा रहे हैं नॉर्थ साइड. पहले हम जाएंगे. पहले नॉर्थ साउथ जा रहे हैं, उसके बाद नॉर्थ जाएंगे. पहले जाएंगे साउथ. हम कहाँ जाएंगे पहले? नेत्रावली. So over to you Lily, continue the vlog. Introduce करवा दो. So here we are in a small group. Let me welcome to Mr. Patra. कसको आज फ्रीडम मिला है एक दिन खुदा कराए. लिली से तो नहीं हो पाया. Just let me introduce to my gang, right? So इसको तो आप जानते ही होंगे. इधर देखना. इसको तो जानते ही होंगे आप. मेघालयन गर्ल. और दिस इज अंकिता. नहीं कट नहीं करना. ये शी इज फ्रॉम कर्नाटका, राइट? एंड वेरी स्वीट girl all of our front office team guys, as you can see. And ये तो जानते होंगे आप. इसका चेहरा देख के पता चल ही गया होगा कि एक नंबर का टर्की है. एंड here is my two buddies. इसको तो आप जानते ही होंगे. यार बीप वापस नहीं करना है. गाड़ी वाले नहीं जाना है. अच्छे लोग हैं हम लोग. विदाउट गाली लगे. कोई गाली नहीं लगा. इतना बीप लगेगा ना इसमें. अच्छी है बोल रहा हूँ. सो वीडियोस के एंड तक बने रहिए गाइस. टुडे आज हम जा रहे हैं. शुरुआत हुआ ऑल स्टार्टेड. तो ज़्यादा देर ना करते हुए Welcome to my guys. फाइनली अराइव्ड इन नेत्रावली. क्या बोलते हैं ऊपर दिखा दे. तो एज यू कैन गाइस सी राइट, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. हम लोग रास्ते में खो गए थे. उसका टिकट का ये बताएंगे क्योंकि ये He became the financial cashier. he became the financial cashier, so he will brief you guys. The finance controller. अरे यार सीरियसली. रमेश बताओ यार क्या हुआ. उसने 20 का 10 नोट दिया, 50 का 4 नोट दिया. कैश लोग नहीं दिख रहे थे इधर. वहाँ का बताओ कितना पैसा दिए. मेरा ऑडियंस को बता दो. वही तो ऑडियंस को चिल्लर भी बता रहा हूँ. पर पर्सन 100 रुपीज है. Actually guys, we did not और have गाड़ी का any 50 रुपए. कैश नहीं था हमारे पास. तो we were stuck. We were तो wondering. इसके पास एक टॉवल था. वो टॉवल से इसने यहाँ पे बिछा के इसने मेहनत किया. ये बंदा देखिए, ये बंदा इसने मेहनत की. सो जोक्स अपार्ट गाइस, पर पर्सन 100 रुपये है और गाड़ी का 50 रुपये देना पड़ता है आपको, राइट? तो अंदर चलते हैं और भी सारा चीज़ दिखता है. अभी के लिए पॉज कर. सो वी आर गोइंग टू आवर डेस्टिनेशन गाइस. तो कैमरा So finally we reached. And अभी कहाँ जाना है हमें?
अभी अंदर जंगल के अंदर जाना है। हाँ? सावरी वाटरफॉल जा रहे हैं। सावेरी वाटरफॉल जाना है एंड लोकेशन सावरी वाटरफॉल। लोकेशन का अगर बात किया जाए तो इट्स अराउंड 30 किलोमीटर्स। ये है 30 किलोमीटर्स फ्रॉम मडगांव राइट। नहीं, बाकी किसको, तेरे लिए। मडगांव से 46 किलोमीटर मैंने ट्रिप डाला Okay. हुआ है। सो मडगांव से 45 किलोमीटर 46 46 किलोमीटर है और तो मेरे पास है फोन। तो नहीं आ रही है ओए, इधर से टाइम लगा पूरा। एंड अभी जा रहे हैं हम लोग। मेरे पास है। और जैसे कि आप लोगों ने रोड देखा थोड़ा सा देखो कुर्सी देखो उसकी, उससे ज्यादा खुश तो तू लग रहा है मेरे को। लिली मुरझा गई है। दिस काइंड ऑफ रोड आपको फेस करना पड़ेगा गाइस, सो बी केयरफुल व्हेन यू आर कमिंग। व्हाट यू से मैन कुलदीप? सही है, सही है। सो दिस इज द वे टू सावेरी वाटरफॉल। सो अगर मैंने तो आप लोगों को लोकेशन के बारे में बता दिया था, बट अभी आप इस व्यू को एंजॉय करिए गाइस। एज यू कैन सी द व्यूज, अरे इट्स टू गुड। ये देखो आगे ब्लॉगर चल रहा है। As it's literally too good man. लाइव ब्लॉगर, ध्यान से देखिए, फिर बाद में ऐसा नज़ारा देखने को नहीं मिलता। तो ब्लॉगर ब्लॉग कर रहा है। आप लोगों को उधर आने के बाद आपको अराउंड मे बी 1 और 2 किलोमीटर एटलीस्ट तो चलना पड़ेगा आप लोगों को। सो आई थिंक इट विल बी और दी फॉर अस, लेट्स सी। सो आई कैन हियर द वाटर राइट, वाटरफॉल्स का आवाज़ आ रहा है। वाटरफॉल का आवाज़ आ रहा है। देख अभी इतना कठिन नहीं है। एंड फॉर द लोकेशन मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। आप उधर डिस्क्रिप्शन में डेस्टिनेशन दे दूंगा। एग्जैक्टली वही। थैंक यू बोल। Thank you Welcome. so much for that. So you guys can easily find out that. So this is a kind of way जाना पड़ेगा। So in the end guys, you can see the waterfall, right? It's good. It's really good man. Wow, it's crazy. And as you can see guys, it's literally so beautiful man. तो इसको अभी नीचे जाके एंजॉय करना मन करता है। लेट्स गो। कहाँ गया? पता नहीं क्या सीन है उसको। और सच्ची में आपको बहुत उतरना पड़ेगा गाइस, मतलब चलने में तो 1 किलोमीटर लग जाएगा, उतरने में कम से कम आपको 1 किलोमीटर पड़ जाएगा। इस काइंड ऑफ है। सो फाइनली हम नीचे पहुंच गए हैं ऑलमोस्ट। एंड ऐसे जैसे आप लोग देख सकते हो बहुत लोग एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पर। Waterfall guys, and as you can see the beautiful view of Saveri Waterfall in so really having fun here over here guys. बहुत मज़ा आ रहा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे लोग। क्या कर रहे हो गाइस? हाँ हाँ दिखाओ दिखाओ। बिजी है, दिखाओ। से समथिंग। तेरा क्या सीन है? वाई यू आर हियर? That's not a question. एंजॉइंग? किसके तलाश में? तो तेरे बहुत मज़ा आ रहा है। मैं अभी जा रहा हूँ, जैसे आप लोग पीछे देख पा रहे होंगे पानी बहुत ही सही आ रहा है। घर जाते हैं जल्दी, पानी भी बहुत सही आ रहा है और बहुत सारे
से जा रहे हैं, नीचे पानी आप लोग देख पा रहे होंगे। एवरीवन इज एंजॉयिंग। कैमरा आती है सही हो जा रही ना। गुड गुड गुड। तो बहुत ही मज़ा आया गाइस। एंड जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे बहुत सारे लोग मैं 1 साल बाद नहाया। एंड हियर इज़ माय बडी। हम लोग नहीं नहाए, ये लोग नहीं नहाए क्योंकि इन लोगों को नहाने से डर लगता है, इसलिए ये लोग नहीं नहाए। तेरे जैसा वाटरफॉल का इंतजार नहीं करते। हम लोग हर फल का मज़ा लेते हैं। सच बोल दिया दादा आज। तो बहुत ही मज़ा आया, आप लोग भी आओ एंड मज़े करो। चलो चलो तो मज़ा तो बहुत आया, बट अभी सजा मिल रही है। सज़ा मिल रहा है जो चढ़ने में, जो ये जो चढ़ाई है बहुत डिफिकल्ट है। चढ़ते हैं। सो आई होप कि आप लोगों को वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा गाइस। तो बहुत जल्दी मिलते हैं एक न्यू ब्लॉग के साथ, एक नया ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय। एंड रियली हैड लॉट ऑफ फन ना, बहुत ही मज़ा आया गाइस। तो इस ब्यूटीफुल लोकेशन और ब्यूटीफुल व्यू के साथ आज का ब्लॉग को एंड करते हैं। बाय गाइस।